ओके तो कैसी हो पब्लिक, मैं आ गया एक और धासु मिर्ची वाला ब्लॉग लेके। मिर्ची ऑलराइट, तो तुम लोग को मिर्ची याद आ गई सब है। तो जिसको भी अभी तक मिर्ची खाने शौक नहीं है तो वो सॉरी उसके लिए। जिसको मिर्ची पसंद नहीं है उसको भी सॉरी, मेरी फैमिली है, ठीक है। सो भाई सो आपका आज का जो ब्लॉग है गाइस वो आप लोग थंबनेल देख के देख लिया होगा, ठीक है, टाइटल पढ़ लिया होगा, ठीक है। सो मैं इसको ज़्यादा नहीं बोलने वाला। तो मैं तुम लोग को ये बता दूं कि अभी गाइस इस वाले ब्लॉग में होने वाला है, ये ब्लॉग एक रिकॉर्डेड ब्लॉग है जो कि गाइस मैं आगरा का शूट लेके आया था। रात में गया था तो वहाँ पे शूट लेके आया, बहुत ज़्यादा बॉम्ब हो रखा था तो इसलिए मैं शूट लेके आया। सो आप लोगों को दिखाने के लिए। तो गाइस मैं आई होप मैं आप लोग को ये ब्लॉग दिखा रहा हूँ, तो आप लोगों को मैं सोचता हूँ कि आप लोग को ये ब्लॉग अच्छा लगेगा। अच्छा क्या, मैं आगरा की सिटी जो रात में कैसी होती है वो आप लोग को अच्छी लगेगी, कैसी नहीं होती है आप लोग देख सकते हो। सेफ होती है, सेफ है या नहीं, हम रात में घूम सकते हैं या नहीं, ट्रैवलर्स अगर कोई देख रहा है आगरा के रात में घूम सकते हो कि नहीं वो आप देख सकते हो, ठीक है। बाई पैदल आप घूम सकते हो क्या नहीं, ठीक है। सो आई होप यू लाइक दिस ब्लॉग एंड वी मीट इन द नेक्स्ट ब्लॉग, ठीक है। ये रिकॉर्ड ब्लॉग है जो कि मैं आप लोगों को दिखाना चाहता था। और इस मेरी फैन में से जब को पता है कि मेरा बर्थडे था, फिर थैंक यू आप लोगों ने मेरे इतना प्यार दिया, आप स्टोरी लगाते हैं, थैंक यू सो मच। ओके सो आई होप you like this vlog and we meet in the next vlog within 60 videos. So why we meet farmer army major army. ऑलराइट सो गाइज़ यहाँ से तुम देख सकते हो, ये गाइज़ ये जो शॉप दिख रही है आपको लाइटनिंग वाली, ये गाइज़ ये है फ़ोन की शॉप। मतलब कि गाइज़ आप लोगों को इधर फ़ोन की सारी एसेसरीज मिल जाएंगी। जतिन मोबाइल नाम था इसका। सो गाइज़ ये मार्केट तुम लोग देख सकते हो, ये मार्केट ये आर्मी एरिया में पड़ जाता है इधर। तो यहाँ पे गाइज़ आप लोग बहुत सारी शॉपिंग कर सकते हो और बहुत ज़्यादा मतलब सही रेट पे आपको सारे सामान मिल जाएंगे। बाय द वे ये रोड जो जा रही है, ये रोड जा रही है गाइज़ अमर होटल के लिए। चलो देखते हैं आगे और क्या होने वाला है। सो भाई ऑलराइट सो गाइस यहाँ पे तुम लोग देख सकते हो, ये है हमारा विशाल मेगा मार्ट, मतलब सॉरी वी मार्ट। ऑलराइट सो गाइस यहाँ पे बहुत ज़्यादा बॉम कपड़े मिल जाते हैं बहुत सही रेट में। सो भाई तुम लोग यहाँ पे आगरा में बहुत ज़्यादा शॉप कर सकते हो। सो भाई ऑलराइट सो गाइज तुम लोग को भी ये बता दूं मैं कि गाइज सॉरी तुम लोग डिस्टर्ब करने के लिए। बाय द वे तुम लोग को भी ये बता दूं कि हम लोग जो फतेहाबाद रोड पे हैं, तो गाइज तुम लोग यहाँ पे सबसे पहली बात अगर आगरा में ब्लॉगिंग कर रहे हो, मोटो ब्लॉग अगर स्टार्ट कर रहे हो, बाय द वे हम लोग तो आज ब्लॉग बनाने का है तो हम लोग पूरी सेफ्टी के साथ गए। तो अगर तुम लोग भी सोच रहे हो मोटो ब्लॉगिंग करने के आगरा में रह के, तो सबसे पहली बात तुम लोग को 2-3 सेफ्टी का इंतजाम करना पड़ेगा, लाइक हेलमेट और गाइज अपनी गाड़ी का पूरी पेट्रोल भरवा के या फिर एक्स्ट्रा पेट्रोल रखना पड़ेगा, वरना तुम लोग को आगे दिक्कत हो सकती है। जाओ आगे ब्लॉग देखते रहो। ऑलराइट सो गाइज हमने यहाँ पे एक स्टॉप ले लिया था छोटा सा, बिकॉज गाइज हमारे है ना हाथों में बिल्कुल एकदम जो ठंडी होती है ना वो गाइज बिल्कुल हाथों में अकड़ गई थी। मतलब
अंदर तक घुस गई थी। तो गाइस हमने एक छोटा सा वेट ले लिया ताकि गाइस हम लोग आगे अच्छे से अपना मतलब कर सके, मतलब ब्लॉगिंग कर सके, कैमरे को अच्छे से पकड़ सके। सो गाइस अगर तुम लोग अभी तक ब्लॉग पर टिके हुए तो अभी तक तुम लोग लाइक नहीं करा ब्लॉग को, प्लीज़ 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 ब्लॉग को लाइक करो, फुल्ली लाइक करो गाइस। और भाई चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल भाग जाना, सब्सक्राइब करके ही जाओ। सब्सक्राइब करना है भाई आप लोग को प्लीज़ भाई, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है भाई, प्लीज़ सब्सक्राइब करो चैनल को। ओके थैंक यू, जाओ आगे का ब्लॉग और देखो। सो भाई राइट, सो गाइस यहाँ पे एक अंकल हमें मिले जो कि गाइस मतलब फैन, मतलब क्या फ्रेंड थे, कौन थे पता नहीं, उनको मैंने हाय बोल दिया। से एक और बात बोलना चाहता हूँ, प्लीज़ गए अगर तुम लोग को ऐसे कोई शॉप दिखें रास्ते पे, अगर रात में दिखें, मतलब कभी भी दिखे ना, अगर तुम लोग को अगर कपड़े लेने हो मतलब थोड़े से इधर, तो तुम लोग ले सकते हो इधर से। सो बाय द वे अगर तुम लोग शॉप मॉल से ज़्यादा इधर से कपड़े लोगे तो गाइज इन लोगों का भी थोड़ा सा हेल्प होगा, ताकि गाइज ये लोग रात में, इतनी रात में कपड़े नहीं बेचेंगे, मतलब इनको भी ठंड लगती है गाइज, पर फिर भी अपने घर वालों के लिए इतनी रात तक भाई कपड़े मतलब बेच रहे होते हैं, इनको भाई ठंड लग रही हो तब भी ये बेच रहे होते हैं। सो गाइज प्लीज़ अगर तुम लोग चाहो तो गाइज यहाँ से भी ड्रेसेस ले सकते हो, तो गाइज प्लीज़ यहाँ से भी थोड़ी बहुत ड्रेस ले लिया करो। सो भाई थैंक यू। सो गाइस जैसे तुम लोग देख सकते हो कि हम लोग रात का मोटो व्लॉग कंप्लीट करके आ चुके हैं, जिसकी मैं वाला ड्रेस पहन गया। एक्चुअली मैं अपने स्कूल का पुराना वाला स्वेटर पहन गया था, क्योंकि मैं लास्ट विंटर में परचेस किया था। एक्चुअली अब मेरे को फिट आया है, एक्चुअली मैं एक साइज बढ़ा दिया था क्योंकि अब मेरे को फिट आ रहा है। सो अब तुम लोग देख सकते हो जैसे कि हम लोग नाइट व्लॉग करके आ चुके हैं। जैसे तुम लोग समझ रहे हो कि मैं तुमसे झूठ बोल रहा हूँ, बट झूठ नहीं है डूड, मैं अभी गया था और रात में नाइट ब्लॉग करके आया हूँ, मोटो व्लॉग, जैसे कि तुम लोगों ने देखा। एक्चुअली बाहर बॉडीगार्ड का गाना बज रहा है, जिसका इस कॉपीराइट आ सकता है मेरे चैनल पे, इसलिए मैं तुम लोगों को बाहर नहीं ले जा रहा हूँ। सो बाय द वे तुम लोगों को अगर ये ब्लॉग अच्छा लगा हो, मेक श्योर टू सब्सक्राइब माय चैनल, एंड इफ यू लाइक दिस वीडियो, मेक श्योर यू लाइक दिस वीडियो। वी विल इन द नेक्स्ट व्लॉग। टिल देन,